तो कैसे हैं आप सभी। आज से दिल्ली पुलिस एचसीएम के टाइपिंग टेस्ट स्टार्ट हो चुके हैं। तो इस वीडियो के अंदर कंप्लीट आपको टाइपिंग टेस्ट का प्रोसेस हम बताने वाले हैं, किस प्रकार से आज पूरा प्रोसेस रहा है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों एंट्री होने के बाद आपकी बायोमेट्रिक होती है। जैसे ही कैंडिडेट की बायोमेट्रिक करवा ली जाती है, उनके हैंड पर एक ऑरेंज कलर का बैंड बांध दिया जाता है। बैंड बांधने के बाद उनको उनके फ्लोर पर भेज दिया जाता है और बोल दिया जाता है कि आपको अपनी सीट पर बैठ जाना है, जो उनकी सीट है। ठीक है, ये तो हो गई आपकी एंट्री की प्रोसेस। अब टाइपिंग की प्रोसेस के बारे में बात करते हैं। टाइपिंग स्टार्ट होने से पहले 2 मिनट का डेमो होगा आपका, जिसके अंदर आप कीबोर्ड को चेक करोगे। ठीक है, और टाइपिंग जो होगी आपकी वो सॉफ्टवेयर पर होगी, ना कि एमएस वर्ड पर और न ही नोटपैड पर। ध्यान रखना है, वो उनका खुद का सॉफ्टवेयर है। नोटपैड पर टाइपिंग आपकी नहीं होगी। अब बात यहां पर करते हैं पैराग्राफ कैसा था। तो पैराग्राफ बिल्कुल पैसेज जो आज आपका आया है वो बिल्कुल नॉर्मल था। सिंबल वगैरह नंबरिंग वगैरह ना के बराबर थे। ना के बराबर थे भाई। ठीक है, पैसेज के अंदर टोटल 5 पैराग्राफ थे और हर पैराग्राफ के अंदर टैब का यूज किया गया था। जैसे स्टार्टिंग जब हम करेंगे तो टैब के साथ स्टार्टिंग करेंगे, फिर नेक्स्ट पैराग्राफ के अंदर जब जाएंगे तो फर्स्ट एंटर प्रेस करेंगे, फिर से टैब का यूज करेंगे। आज इस प्रकार का पैराग्राफ आया है। जरूरी नहीं है डेली ऐसे ही पैराग्राफ आपको देखने को मिले। आज जो आपका मॉर्निंग शिफ्ट के अंदर टाइपिंग टेस्ट हुआ है उसके अंदर टैब्स देखने को मिले हैं और एक पैसेज के अंदर टोटल 5 पैराग्राफ थे और की स्ट्रोक बिल्कुल मेंशन नहीं थे भाई। जैसा कि इंफॉर्मेशन थी कि हर एक लाइन के बाद में की स्ट्रोक मेंशन होंगे, तो की स्ट्रोक बिल्कुल भी मेंशन नहीं थे। अब बात करते हैं रिपीटिशन की। रिपीटिशन करना है या नहीं करना। तो दोस्तों रिपीट करने का आपको टाइम ही नहीं मिल पाएगा, क्योंकि भर भर के वर्ड्स आपको दिए गए हैं। एक पेज दिया जाता है, ठीक है, पेज बोथ साइड से प्रिंटेड है टेक्स्ट के अंदर। दोनों तरफ आपको टेक्स्ट देखने को मिलेगा। तो आप ये मान लो कि 700 से 750 वर्ड्स आपको देखने को मिलेंगे। जिन्होंने मुझे रिव्यू दिया है उनकी स्पीड 60 to 70 WPM थी, तो वो भी कंप्लीट टाइप इसको नहीं कर पाई। ठीक है, तो एक पेज मिलेगा जो कि दोनों तरफ से आपका प्रिंट रहेगा। अप्रोक्स 700 से 750 वर्ड्स आपको यहां पर देखने को मिलने वाले हैं। कीबोर्ड कौन सा मिला। तो कैंडिडेट को डेल का कीबोर्ड मिला था, फ्लैट वाला। ठीक है, और देख लेते हैं। हाँ, टॉपिक की बात करें, कौन से टॉपिक पर था। तो टॉपिक यहां पर था रबर कल्टीवेशन बोर्ड केरला। रबर कल्टीवेशन बोर्ड केरला। तो इस पर आपकी यहां पर टाइपिंग हुई थी। ठीक है, तो सारी प्रोसेस मैंने आपको यहां पर बता दी। जाते ही आपकी बायोमेट्रिक होगी। बायोमेट्रिक होने के बाद ऑरेंज कलर का बैंड आपके हाथ पर बांध दिया जाएगा। उसके बाद आपको आपके फ्लोर पर भेज दिया जाएगा, सीट पर बैठने के लिए बोला जाएगा। टाइपिंग स्टार्ट होने से पहले 2 मिनट का आपका डेमो होगा यहां पर, जिसके अंदर आप कीबोर्ड वगैरह चेक कर सकते हो। अगर आपको कीबोर्ड के अंदर कोई भी दिक्कत मिलती है तो आप वहां पर सुपरवाइजर को रिपोर्ट कर सकते हो और उसको चेंज करवा सकते हो। कीबोर्ड यहां पर कैंडिडेट को मिला है डेल का, बाकी मिक्सिंग हो सकती है या ये भी हो सकता है सारे कीबोर्ड डेल के ही हो। टाइपिंग सॉफ्टवेयर पर होगी, नोटपैड या एमएस वर्ड बिल्कुल भी यहां पर नहीं होने वाली है। पैसेज बिल्कुल नॉर्मल था, सिंबल और नंबरिंग ना के बराबर थी। एक पैसेज के अंदर जो कि आपका पेज के दोनों साइड प्रिंटेड था। तो टोटल 5 पैराग्राफ्स के अप्रोक्स कैंडिडेट ने मुझे बताए हैं और हर एक पैराग्राफ के अंदर टैब का यूज यहां पर किया गया था। ठीक है, की स्ट्रोक भी आपके मेंशन नहीं थे। तो 700 से लेकर 750 वर्ड्स टोटल दिल्ली पुलिस के द्वारा यहां पर दिए जा रहे हैं वही।
ठीक है भाई, तो कोई भी दिक्कत नहीं लेनी है, आसान सा पैसेज आ रहा है, बिल्कुल भी आपको हेजिटेशन नहीं लेना है। इजीली आप टाइपिंग को अच्छे मार्क्स से यहाँ पर क्वालिफाई कर जाओगे। ठीक है, बाकी मैं देख लेता हूँ और कोई बस तो नहीं गया है यहाँ पर पॉइंट। अब कुछ कैंडिडेट बोलेंगे कि सर जब टाइपिंग सबमिट होगी तो क्या स्पीड और एक्यूरेसी का पता लग जाएगा? तो बिल्कुल पता नहीं लगेगा। ठीक है, टाइपिंग टेस्ट आपका ऑटोमेटिक जैसे ही 10 मिनट कंप्लीट होंगे वो सबमिट हो जाएगा। टाइपिंग स्पीड का और एक्यूरेसी का आपको बिल्कुल भी पता नहीं लगेगा, इसका रिजल्ट आपका बाद में यहां पर आने वाला है। एक और पॉइंट था मेरे ध्यान से उतर रहा है वो, हाँ, जो वो सॉफ्टवेयर दिया गया है दिल्ली पुलिस के द्वारा, वहां पर आपका नाम और आपकी फोटो शो करेगी। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं सारे डाउट्स आपके क्लियर हो गए होंगे। फिर भी कोई डाउट बचता है तो आप कमेंट बॉक्स के अंदर पूछ सकते हैं। ठीक है, टाइम ज्यादा आज थोड़ा सा टाइम एक्स्ट्रा लगा है, क्यों? क्योंकि आज स्टार्टिंग डे था। ठीक है, कल से इतना टाइम नहीं लगेगा। अप्रोक्स 12:30 बजे कैंडिडेट बाहर आए हैं भाई। ठीक है, तो आज स्टार्टिंग डे था तो थोड़ा टाइम यहां पर ज्यादा देखने को मिला है। तो चलिए भाई, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। जय हिंद, जय भारत। हाँ, एक और पॉइंट था, जैसे ही आप वो क्या बोलते हैं सबमिट कर दोगे, ऑटोमेटिक सबमिट हो जाएगा। सबमिट होने के बाद स्टाफ प्रिंट निकालेगा, प्रिंट के ऊपर आपके साइन करवा लिए जाते हैं। ठीक है, तो ये पॉइंट बचा हुआ था जो कि मैंने आपको बता दिया है। तो जय हिंद, जय भारत।